हाय एवरीवन, मैंने एक मंगाया है मिंत्रा से पार्सल फ्रॉम कालिनी ब्रांड का है। तो देखते हैं कैसा आया है। ये दिखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, इसका कपड़ा बहुत अच्छा है, प्योर कॉटन है, काफ़ी अच्छा है दिखने में भी और एकदम सोबर सिंपल लुक है। तो चलो मैं ट्राई करती हूँ कैसा लग रहा है। बहुत ही सुंदर लग रहा है, ये मुझे बहुत ही अच्छा और कंफर्टेबल लग रहा है और काफ़ी अच्छा है ये, तो काफ़ी सुंदर है, एकदम अच्छा है। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, पहनने में और वेरी कंफर्टेबल। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, थैंक यू।